मैं ऑयल फिल्टर हूँ। टाइम पर चेंज नहीं हुआ तो इंजन को गंदी मेहनत करनी पड़ती है। मैं बैटरी टर्मिनल हूँ। लूज हुआ तो गाड़ी लेजी सस्ट हो जाती है और आप बैटरी को ब्लेम कर देते हो। मैं टायर हूँ। हवा कम है तो मैं गर्म होता हूँ। ज्यादा गर्म हुआ तो फट भी सकता हूँ। महीन में एक बार हवा चेक कर ले। मैं स्पार्क प्लग हूँ। मैं करंट देता हूँ। करंट कम हुआ तो इंजन मिसफायर करेगी और फ्यूल आपका जलेगा। मैं ब्रेक पैड हूँ। मैं पहले बोलता हूँ स्क्वीक के थ्रू। लेट हुए तो डिस्क भी मेरी साथ मर जाती है।